हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी। आशा करते हैं कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम फिर एक हेल्थ वीडियो के साथ उपस्थित हुए हैं। आज बात करेंगे हम आस्थाकाइन एलियफ सिरप के बारे में। दोस्तों, ये मैनकाइंड फार्मा कंपनी द्वारा बनाई गई है, जो कि इसको खांसी, सांस फूलने या अस्थमा के मरीज हों या दमा के मरीज हों तो इसके लिए काफ़ी कारगर है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये शुगर फ्री में आता है। यदि आपको डायबिटीज़ है या शुगर है तो भी आप इसको ले सकते हैं। और इसको आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, भोजन के बाद। और इसको पीने के कम से कम 2 घंटे तक आपको पानी नहीं पीना है। इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। आपको सांस से भी राहत मिलेगी और दमा में जो आपको सांस फूलने हैं या बहुत ज़्यादा तकलीफ़ रहती है, आप सांस नहीं ले पाते, चल फिर नहीं पाते, तो इससे आपको काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिलेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना दोस्तों।